हेलो एंड वेलकम टू आरडिक्स म्यूजिक स्टोर। तो आज हमारे पास है यामाहा का EW425 विच इज़ 76 की वेरी लॉन्ग कीबोर्ड। आप देख सकते हैं बहुत प्यारा कीबोर्ड है, और अगर आप पियानो की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड से बेस्ट कीबोर्ड आज की रेट में कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये लेटेस्ट कीबोर्ड है। इसमें आपको मेगा बूस्ट, माइक इनपुट और बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलने वाले हैं, और साथ ही साथ इसमें 48 की जगह 64 पॉलीफोनी बीट्स है। तो हमारे साथ है आज अक्षत जो कि हमारे एक बहुत पुराने स्टूडेंट रहे हैं, और हमारे पास उन्होंने डिमांड किया कि मुझे पियानो के लिए बहुत अच्छा प्रैक्टिस करने के लिए कीबोर्ड चाहिए, तो कौन सा कीबोर्ड लिया जाए। तो मैंने इन्हें सजेस्ट किया EW425। तो आइए चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, और मैं आपको बताने वाला हूँ कि EW425 में आपको कौन कौन से एक्स्ट्रा फीचर्स मिलने वाले हैं। तो इसका अनबॉक्सिंग चलिए स्टार्ट करते हैं। अक्षत मेरी थोड़ी हेल्प कीजिएगा। तो ये चलिए इसमें बॉक्स में एक और चीज़ हम लोग देख लेते हैं क्या क्या फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। 820 वॉइसेस, 290 स्टाइल्स, DSP इन मोशन इफेक्ट है, सुपर आर्टिकुलेशन, क्विक सैम्पलिंग, टच रिस्पॉन्स, USB टू हॉर्स। इसको आप मिडी कीबोर्ड बना सकते हैं। USB ऑडियो रिकॉर्डिंग भी हो जाएगा इसमें। ये बहुत ही शानदार फीचर है। और इसमें जैसे मैंने आपको बताया मेगा बूस्ट है, तो मेगा बूस्ट में आपको 6 dB तक सपोर्टेड है, और माइक इनपुट दिया हुआ है, और माइक इनपुट का कंट्रोल भी दिया हुआ है, और 76 की जैसे आपको मैंने पहले बताया, और प्रीमियम ऑर्गन साउंड। तो इसमें ऑर्गन का साउंड आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मिलने वाला है। तो ये 64 पॉलीफोनी बीट का कीबोर्ड है। जैसे हम लोग अनबॉक्स करेंगे अक्षर के लिए। कीबोर्ड थोड़ा हेवी है, अक्षर मुझे हेल्प करना। इसके साथ मिलेगा आपको एक नोटेशन स्टैंड। ये हमारा अडाप्टर है। अडाप्टर इसका थोड़ा डिफरेंट है, ये हेवी अडाप्टर है। इसमें आपको ये पावर सप्लाई केबल है, और ये लैपटॉप के जैसा अडाप्टर है यामाहा का। इसका मॉडल नंबर है, इसमें PA300C। इसका मॉडल नंबर है PA300C, और ये काफ़ी पावरफुल अडाप्टर है। तो अक्षर हम लोग इसे नीचे रख लेते हैं। चलो बॉक्स हटा लीजिए। अक्षर का पर्पस इसमें पूरा हो जाएगा। पियानो इन्हें प्ले करना है और अच्छे से प्रैक्टिस करना है। पुराना कीबोर्ड इनके पास 61 कीज का था। वाह शानदार। तो हमारी टेबल पे भी नहीं आ रही कीबोर्ड, आप देख सकते हैं। सर आप इस तरफ आ जाइए, इस तरफ से दिखा दीजिए कीबोर्ड को। जब तक मैं इसका अडाप्टर अनबॉक्स कर लेता हूँ, तो आप फंक्शन देख सकते हैं। यहाँ पर सारा कैटेगरी है, वॉइसेस का और स्टाइल्स का सारा कैटेगरी यहाँ पर है, और यहाँ पर हमारे सॉन्ग, वॉइस और स्टाइल के 3 बटन हैं। ये सिलेक्ट करके आप या तो ये व्हील से भी घुमा सकते हैं, या फिर आप पर्टिकुलर कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। क्विक सैम्पलिंग के लिए हमारे पास 4 पैड्स हैं, और लूप होल्ड करने के लिए हमारे पास बटन है यहाँ पर। रजिस्ट्रेशन मेमोरी इसमें दिया हुआ है 4 बैंक है। अक्षर कैसा एक्सपीरियंस कर रहे हो? अच्छा लग रहा है बहुत। कीबोर्ड कैसा है? बहुत मन करता है, ड्रीम था कि हाँ करके समझ जाऊँ। ये हमारा अडाप्टर है इसका।
अडाप्टर को संभाल के रखिएगा, ऐसे आप हमेशा बोर्ड में लगा के मत रखिएगा। तो इसकी अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू 3000 रुपये के आसपास होगी इस अडाप्टर की। जो छोटे कीबोर्ड्स आते हैं उनका अडाप्टर ही 1700 रुपये का है। यहाँ पर पीछे आप देख सकते हैं हमारा चार्जर यहाँ पर कनेक्ट होगा। देन ये हमारा मिडी टू होस्ट है, यहाँ पर पेन ड्राइव आप लगा सकते हैं, SD कार्ड सॉरी ये हमारा USB पोर्ट है। ऑक्सिन के लिए यहाँ पर पोर्ट दिया है। ये हमारा गेन है, मतलब आप माइक का वॉल्यूम आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। माइक का इनपुट यहाँ पर है, फ़ोन का इनपुट है, और ये आउटपुट के लिए है हमारे 2 पर्टिकुलर LNR, और यहाँ पे हमारा सस्टेन पेडल कनेक्ट होगा। तो फंक्शनलिटी काफ़ी सारी है। कंटिन्यू कर दूँ। यहाँ से पावर ऑन होगा ये कीबोर्ड। ये डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है, और डिस्प्ले के ऊपर एक बहुत अच्छा ग्लास दिया है कंपनी ने। यहाँ से वॉल्यूम अप होगा, सुपर आर्टिकुलेशन है इसमें, और ये हमारे लाइव कंट्रोल नोब्स हैं। इधर माइक का इनपुट है, मोशन इफेक्ट का बटन दिया हुआ है, सारे इफेक्ट्स हैं, सुपर साउंड कंट्रोल है, ऑक्टेव प्लस माइनस ट्रांसपोर्ट फंक्शन के लिए भी बटन है यहाँ पर। ये ट्रैक कंट्रोल है, और ये हमारा म्यूज़िक प्ले करने के लिए। ओहो गुड। तो हमें अक्षय तो कुछ प्ले करके दिखाएंगे। आइए अक्षय। कट कर करके अलग है। वॉइस यहाँ से चेंज कर सकते हैं। टच सेंस के लिए इसमें आपको फंक्शन बटन में जाना होगा, और फंक्शन बटन में देन आपको ये टच रिस्पॉन्स हमारा, इसमें आप अभी रुकिए। ये प्लस माइनस का बटन करेंगे। टच रिस्पॉन्स